आसन्तु नजर पकाइबा आज दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथमे रहिछि हेडलाइन्स। आसंता कालीठू राज्य रे आरंभ हेबो धान किणा। राजरास्तारे गर्जिले अंगनवाड़ी दीदी, दरमा वृद्धि सह रखिले 11 दफा दाबी। देशरे लागू हेला नुआ लेबर कोड, कर्मचारी पाई 10 मुख्य परिवर्तन। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। आसंता कालीठारू राज्य रे आरंभ हेबो धान किणा। ए नेई सूचना देइछन्ति समवाय मंत्री प्रदीप बल सामंत। मंत्री कहिछन्ति चाषींक पाई मंडी गुड़िकरे एथर स्वतंत्र व्यवस्था करा जाइछि। मंडी रे खाद्य, पानीय, शौचालय भली सबु व्यवस्था करा जाइछि। ठीक समय रे गाड़ी पहुंचाइबा पाई मिल मालिकों को कड़ा निर्देश दिया जाइछि। धान किणा उपरे नजर रखिबाकू अधिकारी को मध्य निर्देश दिया जाइथिबा मंत्री कहिछन्ति। कटनी छटनी उपरे राज्य सरकार नजर रखिछन्ति बोली समवाय मंत्री प्रदीप बल सामंत आज गणमाध्यम रे सूचना दैछन्ति। परवर्ती खबर। राजधानी राजरास्तारे अंगनवाड़ी दीदी। भुवनेश्वर लयर पीएमजी रे एकाठी होइछन्ति हजार हजार अंगनवाड़ी कर्मी। 11 दफा दाबी नहीं विक्षोभ प्रदर्शन करुछन्ति। भारतीय मजदूर संघ सह बंधित ऑल ओडिशा अंगनवाड़ी लेडीज वर्क्स संघ तरफरू अंगनवाड़ी कर्मी और सहकर्मी विभिन्न समस्या संबंधित दाबी नहीं आज विधानसभा सम्मुख में प्रतिवाद करुछन्ति अंगनवाड़ी दीदी। तेबे जानन्तु कौन रहिछि अंगनवाड़ी दीदी प्रमुख दाबी। आईसीडीएस प्रकल्प को स्थायी करिबा, अंगनवाड़ी कर्मी और सहकर्मी मानकु सरकारी कर्मचारी घोषणा, मासिक दरमा 18,000 एवं सहकर्मी को 9,000 टंका। 2024 निर्वाचन इस्ताहार रे दिया जाइथिबा वेतन वृद्धि प्रतिश्रुति लागू करिबा, योग्यता आधार रे अंगनवाड़ी कर्मी को शिक्षयित्री भावे नियुक्ति प्रदान। परवर्ती खबर। केंद्र सरकार देश में 29टी पुराना श्रम आईन बदल में 4टी नूतन श्रम संहिता लेबर कोड्स कार्यकारी करिसेंति। एही व्यापक संस्कार द्वारा दरमा छुट्टी, कार्य समय और सामाजिक सुरक्षा भली अनेक नियम रे महत्वपूर्ण परिवर्तन आसीछि, जहा प्राय सबु क्षेत्र में कर्मचारी को प्रभावित करिवो। कर्मचारी पाई 10टी मुख्य परिवर्तन। प्रथम रे 1 वर्ष रे मिलिबो ग्रेच्युटी। स्थायी कर्मचारी समते फिक्स टर्म कर्मचारी माने एणिकी 5 वर्ष बदल रे मात्र 1 वर्ष चाकरी परे ग्रेच्युटी पाइबा को योग्य हेबे। द्वितीय रे नियुक्ति पत्र बाध्यतामूलक। प्रत्येक कर्मचारी को लिखित नियुक्ति पत्र अपॉइंटमेंट लेटर देवा बाध्यतामूलक करा जाइछि, जेउथिरे दरमा, कार्य और सुविधा स्पष्ट भावे उल्लेख थिबो। तृतीय रे विश्वव्यापी सर्वनिम्न मजूरी। सर्वनिम्न मजूरी नियम केवल निर्धारित शिल्प पाई नुहे, बरम देशर सबु क्षेत्रर कर्मचारी पाई लागू हेबो। चतुर्थ रे ठीक समय रे दरमा। पूर्वरु किछि दरमा सीमा भितरे थिबा कर्मचारी पाई थिबा ठीक समय रे वेतन प्रदान नियम एबे समस्त कर्मचारी पाई लागू करा जाइछि। विलंब हेले दंड विधानर व्यवस्था करा जाइछि। पंचम रे ओभर टाइम को 2 गुण दरमा। कर्मचारी सहमति रे करा जाउथिबा ओभर टाइम कार्य पाई साधारण वेतनर 2 गुण दरमा देवाकू पड़िबो। षष्ठ रे पेड लीव पाई कम दिन। वार्षिक सचेतन छुट्टी एनुअल पेड लीव पाई योग्यता अवधि 240 दिन ह्रास करी 180 दिन करा जाइछि।
ସପ୍ତମରେ କାର୍ଯ୍ୟ ଦିବସରେ ସ୍ୱାଧୀନତା। ସାଧାରଣତଃ 8 ଘଣ୍ଟିଆ କାର୍ଯ୍ୟ ଦିବସ ଜାରି ରହିବ, କିନ୍ତୁ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ସୁବିଧା ଅନୁଯାୟୀ ସପ୍ତାହରେ 4, 5 କିମ୍ବା 6 ଦିନ କାମ କରିବାର ନିୟମକୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାରମାନେ ଢାଞ୍ଚାଗତ କରିବାର ସୁଯୋଗ ପାଇବେ। ଅଷ୍ଟମରେ ଯାତାୟାତ ସମୟର ଦୁର୍ଘଟଣା। ଘରୁ କାର୍ଯ୍ୟସ୍ଥଳୀ ଓ କାର୍ଯ୍ୟସ୍ଥଳୀରୁ ଘରକୁ ଫେରିବା ସମୟରେ ହେଉଥିବା ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୁର୍ଘଟଣାଗୁଡ଼ିକୁ କାର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ଦୁର୍ଘଟଣା ଭାବେ ବିବେଚନା କରାଯିବ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କର୍ମଚାରୀ କ୍ଷତିପୂରଣ ଏବଂ ESI ଲାଭ ପାଇପାରିବେ। ନବମରେ ESI କଭରେଜ ବୃଦ୍ଧି। ESIC ସୁବିଧା କେବଳ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଅଞ୍ଚଳରେ ସୀମିତ ନ ରହି ଏବେ ସାରା ଦେଶର କାରଖାନା, ଦୋକାନ ଏବଂ ବିପଜ୍ଜନକ ସଂସ୍ଥାଗୁଡ଼ିକର କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ମିଳିବ। ଦଶମରେ ଡିଜିଟାଲ ଓ ଗଣମାଧ୍ୟମ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ସୁରକ୍ଷା। OTT କର୍ମଚାରୀ, ଡିଜିଟାଲ କ୍ରିଏଟର ଏବଂ ଗଣମାଧ୍ୟମ କର୍ମଚାରୀମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ନିଯୁକ୍ତିପତ୍ର, ଦରମା ନିୟମ ଓ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସୁବିଧା ପ୍ରଦାନ କରିବା ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ।